गाइस मैं उस वीडियो में आपको दिखाई थी कि सेलिब्रेशन का चॉकलेट ला के मैं आपको दिखाऊंगी। तो जो डेयरी मिल्क मेरा मेल्ट हो गया था तो मैं किचन में आ गई। किचन में आने के बाद मुझे डेयरी मिल्क सिल्का है, मैं इसको फ्रिज के अंदर घुसाऊंगी। तो मेरे भाई यहाँ पर क्या कर रहे हैं आपको बोलो, देखो आप भी देख लो क्या कर रहे हैं। देखो जैसे फ्रिज में बस रखता है सारा पानी और बर्फ़ जमा के फिर बुखार था। मम्मी को बोलती मम्मी मैंने नहीं करी। तो गाइस हम ऐसे करेंगे। तो सारा चॉकलेट तो मेल्ट नहीं हुआ, बस डेयरी मिल्क हुआ है। तो मैं मैं सोची ये जो है इसको मेरे पास छोटा वाला एक है, इस बाउल में हम इसको हार्ट वाला शिफ्ट करेंगे। तो हम सब रख देंगे ये। और इधर मोबाइल लाना, इधर ला। तो गाइस देखो मैं इसको फ्रीज में रख दूँगी। इसको तो नहीं रखेंगे, ये नहीं, इसको साइड में रख देंगे क्योंकि नहीं इसको नीचे रख ले, नीचे नहीं यहाँ पर रख देंगे। अच्छा ये सारा मेल्ट हो गया था तो मैं इसको इन लोग को रख दूँगा, तो सीधा रख दूँगी। तो देखो सारा रख दिए। तो आप कोई बर्फ़ से कौन होगा, तो आप कोई बर्फ़ से खेले हो तो इस सारा में रख दी। तो हम वो वाला जो चॉकलेट है और बर्फ़ का है, और बर्फ़ का है मुझे आवाज दिली। तो हम करेंगे इस बाउल में। हाँ तो हम सोचे कि उस वीडियो में ही करेंगे डेयरी मिल्क का। तो ये सारा क्या करेंगे, आपको तो एक चीज़ करूँगी मैं यहाँ पर जमा के रख दूँगी। तो क्या होगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बोलना। चॉकलेट का है तो चॉकलेट हम खाएंगे। तो मैं आपको एक जगह जाना है, तो जगह नहीं जाना, बस इसे रख देती हूँ। अरे वो भी खाना। अरे पागल हो गया, क्या हो गया? इसको कहाँ पर फेंके, डस्टबिन कहाँ गई? मम्मी को बोली थी ना मम्मा मम्मी तो कहाँ गई है? तो मम्मी कहाँ गई है मुझे तो पता नहीं। तो मैं भी क्या करूँ, रुक ना, ऊपर लॉक कर दिया। मम्मी देखो ऊपर ही लॉक कर दिया, ऊपर में मना करती। अरे किधर चढ़ रही है भूत? आइडिया यहाँ पर इसको फेंक देते। तो बालकनी आ गई, मम्मी भी सारा फेंक देती है। देखो मेरा बालकनी का ऐसे ही है। अरे बाबू बंद नहीं करना रे, इसको कहाँ पे गए? मम्मी ने यहाँ पर लगाए कबूतर घुसने के लिए, वहाँ पर कबूतर बहुत रहते हैं, इसलिए मैंने लगा दिया। हम कुछ बहुत प्रॉब्लम हो रहा है। नहीं बाबू इसलिए करेंगे। हाँ कर दे नहीं, ये हम नीचे जाके डस्टबिन में फेंक देंगे। तो चलो बालकनी बंद कर दे। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक से सब्सक्राइब करना। बाय।